हाँ, तो हम लोग अभी जा रहे हैं मिनी पहलगाम ऑफ, क्या नाम था जगह का फिर भूल गया वो, धनत्री। आगे नाम देख के बताते हैं, नाम में कन्फ्यूजन है, कोई बात नहीं, हमारे साथ बने रहिए। अभी हम लोग बाइक पे जा रहे हैं। हाँ, ये देखिए व्यू, आई लव धोत्रे, और हम चल रहे हैं मिनी पहलगाम की तरफ। ये है इसका एडवेंचरस वाला रास्ता। एडवेंचर करते हुए हम और हमारे साथी मुकेश दोनों अपने एनएस से एक 400 एक 200 पूरा चीरते हुए जंगलों को। ये भी एक ऑफबीट प्लेस है, यहाँ पे बहुत कम ही क्या फ़िलहाल तो हम ही लोग फ़िलहाल आए हैं, हो सकता है फ्यूचर में और भी लोग आए। बहुत ही प्यारा लोकेशन है, रास्ता भी उतना ही अच्छा है, बस थोड़ा सा बारिश के कारण थोड़ा सा एडवेंचर ज़्यादा बढ़ गया है। ये हम लोग साइकिलिंग करते हुए स्पोर्ट्स बाइक पे एडवेंचर का मज़ा लेते हुए, और ये हम पहुंच चुके हैं मिनी पहलगाम। चलिए आपको दिखाते हैं, ये रहा। ये हम पहुंच चुके हैं मिनी पहलगाम। रोड स्लिपरी है, स्लिप कर रहा है। ये हमारे मित्रगण जो भी ड्रोन शॉट का नज़ारा दिखाएंगे। तो ये है वो जगह। ये है नज़ारा, देख सकते हैं आप। ये हमारे दोनों बाइक्स। ये देखिए व्यू, बहुत ही सुंदर जगह है। अभी आपको ड्रोन शॉट मिलने वाला है, यहाँ पे ड्रोन उड़ने वाला है, अभी देख सकते हैं जैसा कि आप। सब यहाँ खड़ा हुआ, यहाँ जल्दी जल्दी रेडी रेडी। हाँ, दोनों घुमा, चारों घुमा। लेकिन जाने नहीं दीजिएगा, नहीं दिख रहा को? देखिए इधर फिर बादल आ रहा है ना, आ गया फिर बादल आ गया।